उल्हासनगर कॅम्प एकमध्ये स्थानिक गुंड आणि त्याच्या साथीदारांनी अवताराम चौकात असलेल्या हिमालय रेस्टॉरंट अँड बारमध्ये मोफत बियर आणि चाकण्याची मागणी केली असता मालकाने नकार दिल्यानं त्यांनी हॉटेलवर मोठ्या प्रमाणात बियरच्या बाटल्या फेकल्या एवढंच नाही तर उल्हासनगर हॉटेल असोसिएशनचे उपाध्यक्ष असलेले हॉटेल मालक नानिक आहुजा यांनाही मारहाण करण्यात आली स्थानिक व्यावसायिकांसोबत अनेकदा गुंडगिरी करणारा राजू सरदार मंगळवारी रात्री वाजून तीन साथीदारांसह हिमालय हॉटेलमध्ये आला आणि फुकटची बियर आणि चाखण्यासाठी मागणी करू लागला हॉटेलवर बियरच्या बिअरच्या बाटल्या फेकण्यात आल्या आणि दुकानावरही मोठी दगडफेक करण्यात आली ही संपूर्ण घटना सीसीटीव्ही कॅमेऱ्यात कैद झाली आहे नानिका आहजा यानी उल्लासनगर पुलिस थाने तक्र दाखिल पुलिस ने एनसी अंतर्गत गुन्हा दाखिल किया मैं नानी का आहजा उल्लासनगर होटल एसोसिएशन का वाइस प्रेसिडेंट हिमालय होटल का मालिक कल रात को पाँच छः लोग टाइप के छोकरे लोग हमारे होटल पे आए तो फ्री में बिय वो मांग रहे थे मैं न देने पर मना करने के बाद में बाहर निकल के उन लोगों ने भरी बियर की बोतलें और बड़े बड़े पत्थर उठा के होटल के ऊपर फेंके जिसमें बहुत बड़ा एक्सीडेंट हो सकता था आने आने लोगों को कुछ लोगों को बोतने टूटे हुए कांच लगे हैं मैंने रात को उसकी कम्प्लेंट की है पुलिस चौकी में आगे मेरी यही एक रिक्वेस्ट है पुलिस वालों से पुलिस वाले साहब लोगों से कि इस पर बड़ा एक्शन लिया जाए जो ये हमारी हमेशा की तकलीफ़ है राजू नाम का सरदार है जो मच्छी का कर, धंधा करता है वो हमेशा आके ये तकलीफ देता है और मैं चाहता हूँ कि मेरे को इस तकलीफ से निजात दिलाई जाए और इसके ऊपर कोई बड़ा एक्शन लिया जाए इस विषय पे मैंने रात को एक कंप्लेन की है जिसकी पुलिस ने कॉपी दी है और मैं पुलिस से चाहता हूँ कि मैं उन लोग हमको सहयोग करें कि हम बराबर अपने तरीके से धंधा सही ढंग से चला सकें अगर ऐसी तकलीफ है ऐसी गुंडागर्दी है तो हम लोग अपना धंधा कैसे करेंगे पहले उल्लास व्यापार कम होता जा रहा है ऐसी गुंडागर्दी ऐसी तकलीफ़ों की वजह से ऐसी बाइकरी की वजह से और धंधे की सत्ता ना हो रही है तो मैं कोशिश करूँगा पुलिस वालों साहब से कि मेरे को इस गुंडागर्दी से निजात दिलाई जाए हमको सहयोग करें व्यापारियों को सहयोग करें इसमें से हम लोग अपना थोड़ा बहुत धंधा जो बचा हुआ है वो थोड़ा बहुत धंधा कर सकें और ये जो रात को घटना हुई है उसके पूरा सी फुटेज मेरे पास है जो मैंने पुलिस चौकी में साब लोगों को भी दी है और अभी मैं आप लोगों के लाज आवाज के माध्यम से प्रेस को भी दे रहा हूँ जो इसको थोड़ा वायरल करके उसके ऊपर थोड़ा एक्शन दिया जाए डिजिटल बातमीदारीच्या युगात अल्पावधीतच नावारूपाला आलेल्या आणि लाखो प्रेक्षकांच्या पसंतीस उतरलेल्या एकमत न्यूज चॅनलला इंस्टाग्राम आणि फेसबुकवर फॉलो करा आणि यूट्यूब चॅनलला सबस्क्राईब करा एकमत न्यूजशी संपर्क साधण्यासाठी सहा तीन आठ चार शून्य चार शून्य चार शून्य चार या क्रमांकावर कॉल करा ताज्या घडामोडींसाठी पाहत रहा एकमत न्यूज